नमस्कार, मेरा नाम चित्रा है। मुझे लगभग 1 महीने से सर्दी खांसी जुकाम हो रहा था, पर मेरा ठीक नहीं हो रहा था। मैंने जल्दी ठीक होने के लिए एलोपैथिक ट्रीटमेंट लिया, उसका मैंने एंटीबायोटिक का ट्रीटमेंट भी लिया है, इंजेक्शंस भी लिए, पर मुझे इतना कोई फ़ायदा नहीं मिला उससे। फिर मैंने डॉक्टर वृंदा राव के पास में आई मैं, तो उनसे मैंने ट्रीटमेंट लिया। मुझे 5 डेज में ही लगभग 70 to 80% फ़ायदा मिला है। इसलिए मैं मैम को धन्यवाद करना चाहती हूँ। थैंक यू।